अस्सलाम वालेकुम। हाँ जी डेला रोड वाले हो, नाले वाला कट्टा खत्म नहीं होया, दूआ कट्टा शुरू हो गया। ये चेक करो जरा, ये नेट का काम शुरू हो गया जी। ते इन लोगों की जरा एहसास नहीं है, आगे कारोबार कोई नहीं है। ते चाचा जी तुसा क्या आखदे दसो जरा। सारी पुलिस पट्टी साड़ी ने ना मतलब कि आवाम वास्ते जरा तो बड़ी तकलीफ है, खास करके लेडीज वास्ते ऐसे ही है, ना रार ना पार होना ना गुप्तियाँ या ना फटे वो जो फटे पेड़ से वो भी चाहिए। आवाज नहीं आ रही, आवाज